shingles. Our nuclear plants are in the control of the IAEA. Now, they have fixed so many cameras. They can direct watching our program, our activities over there. And they have not given any positive account to their activities. And they have not given any suboot ne abhi tak nahi diya hai ki humne jo program inhiraf kiya gaya hai. Or one of the things which unfortunately is going on between our Muslim countries is there is no any direct Islamic news agency between us, and these propaganda is coming from always from the Western countries, just like CNN, BBC, and the others. What about this? Say people they believe it because yes. You think that among the Muslim this countries, this is all the negative propaganda. We are under control of IAEA. They are watching us. They can come to the Iran. They have so many times they have come. And Excellency, above all, Ayatollah Khomeini saab ne jab fatwa mein ye keh diya hai ki hamara bomb banane ka, to wo to extreme cheez hai na, ek fatwa de diya gaya hai, matlab. So I don't think ke uske baad koi aur assurance. Yes, regarding your question about the sanction. Suppose in case on sanctions. Sanction, we are always not welcoming any sanction. But you know there is in Persian zarbul masal hai ke adu shabab sabab khair agar khuda khahad, it means agar Allah chahiye to dushman bhi khair ka sabab ban sakta hai. Abhi hum khud kafi hain har cheez mein, hum under sanctions, but har arse mein technology, science, Excellency, आपको अफेक्ट नहीं करेगी. Sanctions are not going to affect. We are not, as I said, we are not welcoming any sanction. Of course. But anyhow, if they're not giving us, we should be. You will be able to survive. Yes, we are having capability. हमें बहुत ही ताकतवर कौम है, and we already on खुद किफी हैं हम लोग, हम खुद. You will be able to face it. Iranian लोग जो हैं वो face कर लेंगे. Yes, yes. So अगर वो लोग हमारा जो हम जो जरूरियात है नहीं देंगे, हम खुद बनाएंगे. अच्छा, एक जवाब आपने मुझे नहीं दिया है कि आप सोचते हैं कि एनी पॉसिबिलिटी अमेरिका और इजराइल दे माइट अटैक योर न्यूक्लियर. वी आर नॉट बॉर्डर ऑफ एनी अटैक फ्रॉम द इजराइल और द अदर्स. नो, वी आर वेरी ब्रेव नेशन. वी आर हैविंग वेरी ब्रेव नेशन एंड ऑल्सो देर इज ए वेरी गुड स्ट्रेंथन relation between leader and ummat, rahbar. The whole nation is behind the government. Yes, yes. Right. Ummat and leader, they are sab yaki hain. Aur mera khayal hai, jab tak hum Allah ke saath hai, Allah hamara saath hai. Aapko koi kuch nahi bigad sakta. Amin sahab, hum aapke paas dobara aate hain. Aur ye question jo maine excellency se kiya, aapse bhi main karna chahunga. Is there any possibility ki America aur Israel, jo aksar kehte rehte hain, aksar akhbaron mein aata hai ki ji hum आज तो ये भी आ गया कि जहाज जो हैं वो देखे गए हैं, या कुछ कहते हैं कि जी वो प्रैक्टिस भी कर रहे थे, और कुछ ये कह रहे हैं कि इस तरह की कोई हमाकत करेगा अमेरिका एक और फ्रंट खोलेगा, जैसे नंबर वन. और सैंक्शन जैसे एक्सलेंसी ने कहा है कि आई एम श्योर जो इतना बड़ा स्टैंड ले रहा है ईरान, उसने ये सोचा होगा कि सैंक्शन इज नॉट गोइंग टू अफेक्ट अस. आप सोचते हैं कि इन दो चीजों से कोई फर्क पड़ेगा? देखिए, नंबर एक तो वही बात हो गई कि अगर ईरान के प्रोग्राम इंटायरली पीसफुल है तो फिर खुद ईरान के अपने इंटरेस्ट में है कि मैक्सिमम ट्रांसपेरेंसी करे और आईएईए को कन्विंस करे कि हम ये नहीं कर रहे हैं. लेकिन मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं, परसों आईएईए ने ईरान के खिलाफ फेवरेबल आंसर, ये बहुत डैमेजिंग रिपोर्ट, बहुत डैमेजिंग है, जिसमें कहा है कि ईरान ने ना सिर्फ दोबारा शुरू किया है बल्कि कभी रोका ही नहीं. आप सोचते हैं कि रशिया उनका साथ देगा और चाइना उनका मैं साथ देगा? मैं आपको फॉरेन रशिया के प्राइम मिनिस्टर का, उसका फॉरेन मिनिस्टर का तबसरा सुनाता हूं. फ्राइडे यानी कल, रशियाज फॉरेन मिनिस्टर सेड ही वाज वेरी अलार्म्ड ओवर ईरान्स फेलियर टू प्रूव इट्स न्यूक्लियर प्रोग्राम इज पीसफुल, सजेस्टिंग मॉस्को मे बी क्लोजर टू एक्सीडिंग टू वेस्टर्न डिमांड फॉर न्यू सैंक्शन अगेंस्ट. अमीन साहब, आप ये कह रहे हैं कि रशिया ऑलरेडी, मतलब यू थिंक उनके प्रेशर में आ गया. व्हाट अबाउट चाइना?
चाइना अभी तक एक लिहाज से कोई वाजे पोजीशन नहीं लिया। अगर चाइना सपोज इन केस नहीं होता तो फिर सैंक्शंस नहीं लग सकते। सैंक्शन तो उसके लिए यूनैनिमिटी है अनलेस चाइना यूजेज ए वीटो पावर अगेंस्ट। जी हाँ, बिकॉज बाद एब्सटेंशन को वीटो पावर नहीं माना जाता। नहीं माना जाता तो अल्लाह करे कि वो स्टेज ना आए। जाहिर है हम पाकिस्तान में ईरान से मोहब्बत करते हैं, उसका बहबूदी चाहते हैं, ये स्टेज नहीं आना चाहिए। और यो क्योंकि ये फोर्थ सैंक्शन जो है इसके बारे में इस्तेमाल हो रहा है लफ्ज क्रिपलिंग सैंक्शंस। क्रिपलिंग, व्हाट डू यू मीन बाय क्रिपलिंग? क्रिपलिंग का ये हो सकता है कि उनकी एक्सपोर्ट्स को रोक दें, ऑयल एक्सपोर्ट्स को रोक दें, ऑयल को भी, ऑयल एक्सपोर्ट्स को रोक दें, ये स्टेज आ सकता है। अच्छा, दूसरे आपका ये जो सवाल है कि अमरीका का और इसराइल का हमला हो सकता है, नहीं हो सकता, उनकी तरफ से ये थ्रेट तो सालों से आ रही है। उसमें वो देखिए ऐसा कदम उठाना जो होता है बिल्कुल ही एक इंतहाई खतरनाक चीज है, बल्कि इससे ज्यादा बुरी चीज कोई हो नहीं सकती। इसके तबाहकुन नतायज निकलेंगे, इसके तबाहकुन नतायज निकलेंगे, लेकिन आई फियर इन द प्रोसेस ईरान को इतना शदीद नुकसान पहुंचेगा। ईरान तो यकीनन नुकसान पहुंचा सकता है, मिसाल के तौर पर अमेरिकन इंटरेस्ट जो नेबरहुड में उनको नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन ईरान को खुद इतना शदीद नुकसान होगा कि फिर वही वाली बात आती है कि भाई खारजा पॉलिसी के फैसले बड़ी समझदारी के साथ करने चाहिए, जोश और जज्बात में नहीं करने चाहिए। एक्सलेंसी अब दोबारा आपके पास आते हैं, थोड़ा सा टॉपिक को चेंज करते हैं। बहुत हीटेड डिबेट हो गई है न्यूक्लियर के अंदर, कुछ लोग और भी चल, एक बहुत बड़ा हमारा पाकिस्तान और ईरान का गैस पाइपलाइन का मुआहदे पर सिग्नेचर्स हुए थे, उसकी प्रोग्रेस बतलाएं, कहां तक प्रोग्रेस एक्सलेंसी उसकी? और पाकिस्तान पे भी सुना है कुछ अमेरिकन दबाव था, तो पहले तो आप प्रोग्रेस बतलाएं कि हम कहां तक पहुंचे हैं, कब कौम ये है खुशखबरी सुनेगी कि वो पाइपलाइन जो है इंडिया उसमें से शायद बैकआउट हो गया है, इस गैस पाइपलाइन के मुआहदे के बारे में कुछ बतलाइए। बिफोर कमिंग टू योर क्वेश्चन, आई शुड क्लियर दिस थिंग रिगार्डिंग द रेजोल्यूशन और रिपोर्ट ऑफ द आईईए। यू नो इन द रिसेंट रेजोल्यूशन, इन द रिसेंट रिपोर्ट ऑफ आईईए, दे हैव नॉट अनाउंस and they have not given any clear shuhud o suboot proofs ko hi unhone nahi diya, unhone nahi diya hai aur suboot bhi nahi diya hai, shak shubuhat mein elan kiya gaya hai, to zahir hai ke abhi tak unhone suboot mein nahi diya kuch nahi diya। hum कोई हमले लड़ाई जंग वगैरह तो हम इस्तकबाल नहीं कर रहा है, वी आर नॉट गोइंग टू वेलकम एनी वॉर, बट इफ खुदा ना खास्ते दे आर गोइंग टू अटैक अस, हम उनको बिल्कुल पेशीमान करेगा, बिल्कुल पेशीमान। हमारा पास इतना तवानाई है, हमारा कुव्वतमंद ममलिकत है, हमारा दिफाई अल्हम्दुलिल्लाह 8 साल हम जो लड़ाई था इराक की जमान, इराक तो अकेले नहीं था उस वक्त, अमेरिका सोवियत यूनियन भी उनकी साथी, मगरबी ममालिक उसी साथी, सद्दाम की एजेंट था उनका, फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम कामवर और हम कामयाब हो गया है। रिगार्डिंग द आईपीआई गैस, अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट ईयर बोट प्रेसिडेंट आसिफ अब्दाली साहब और हमारे जो डॉक्टर अहमदनेजाद साहब सदर ममलिकत, दे हैव साइन एग्रीमेंट एंड फ्रॉम द ईरान वी हैव ऑलरेडी स्टार्टेड द प्रोजेक्ट एंड इट हैज रीच टू द बॉर्डर, जस्ट नियर टू बॉर्डर टू द ईरान शहर, वन ऑफ द ईरानियन सिटी, द नेम ऑफ सिटी इज ईरान शहर, एंड इंशाल्लाह बाय 2013 मैं कहता हूं हमेशा कि ईरानियन खुशबू गैस इंशाल्लाह पाकिस्तान। बट एक्सलेंसी जस्ट अ मिनट, यू सेड दैट फ्रॉम योर साइड इज ऑलमोस्ट रेडी, आई मीन द गैस पाइपलाइन इज अप टू द बॉर्डर, बट फ्रॉम पाकिस्तान साइड व्हाट इज द प्रोग्रेस? दे शुड डू, दे शुड डू, वी शुड डू, वी हैव नॉट स्टार्टेड इट यट, और